बात है आपने सही बोली। सबसे पहले वीडियो डालेंगे ना तो जो है माल इतना सारा है कि जब जाके जो है मेहंदी लगने से पहले वीडियो जो है हर बछड़े की वीडियो डलेगी। फिर अभी हमने कल ब्लॉग भी शुरू करना है, ब्लॉग एक अलग होगा। एक और बन गई वो वाली वीडियो उसके पीछे नाम डलती है, जैसे वो वाली वीडियो बन गई है, अभी तस्वीरें बन गई है। इसके अलावा एक जो हमारा चैनल है ना उसमें जो आती है 15-20 मिनट की, वो अब हम कल करेंगे ब्लॉग वाली। सही, इसके लिए तो एक दिन चाहिए ना कम से कम। हमारा तो टारगेट ये ना कि आप वीडियो देखने शुरू कर दें, कल ब्लॉग करें। जवाब 4 नंबर हो गया।